इस वीडियो में हम लेटर्स V, W और X की साउंड्स की पहचान सीखेंगे। शुरू करते हैं, आप भी कोशिश कीजिए। ये है लेटर V, कैपिटल V और स्मॉल v। लेटर V की साउंड होती है व। इस साउंड को अच्छे तरीके से निकालने के लिए आपको अपना नीचे का होंठ दांतों के बीच में हल्का सा दबाना होगा। व, जैसा कि वी, व, वैन, वी, व, वैन। अब आप कोशिश कीजिए, वी, व, वैन। अब है वी, व, विलेज, वी, व, विलेज यानी गांव। अब आप बताइए, वी, व, विलेज यानी गांव। अब है वी, व, वेजिटेबल्स, वी, व, वेजिटेबल्स यानी सब्जियां। अब आप बताइए, वी, व, वेजिटेबल्स यानी सब्जियां। अब है वी, व, वाज, वी, व, वाज यानी गुलदान। ये है लेटर W, कैपिटल W, स्मॉल w। लेटर W की साउंड होती है व। इस साउंड को ठीक तरीके से निकालने के लिए आपको अपने होंठों को गोल करना होगा। W, व, जैसे कि W, व, विंडो, W, व, विंडो यानी खिड़की। अब आप कोशिश कीजिए, W, व, विंडो यानी खिड़की। अब है W, व, वॉच, W, व, वॉच यानी घड़ी। अब आप बताइए, W, व, वॉच यानी घड़ी। अब है W, व, व्हील, W, व, व्हील यानी पहिया। अब आपकी बारी है, ये बताइए ये क्या है। W, व, व्हील यानी पहिया। और अब है W, व, वेल, W, व, वेल यानी कुआं। अब आप कोशिश कीजिए, W, व, वेल यानी कुआं। ये है लेटर X, कैपिटल X, स्मॉल x। लेटर X की साउंड होती है x या X, जैसे कि X, X, एक्स-रे, X, X, एक्स-रे। अब आप बताइए, X, X, एक्स-रे। अब है X, X, एक्स-रे फिश, X, X, एक्स-रे फिश यानी एक किस्म की मछली। अब आप कोशिश कीजिए, X, X, एक्स-रे फिश एक किस्म की मछली। अब है X, X, ज़ीबैक, X, X, ज़ीबैक एक किस्म की कश्ती जिसके 3 बादबान होते हैं। अब आप बताइए, X, X, ज़ीबैक एक किस्म की कश्ती। अब है X, X, ज़ाइलोफोन, X, X, ज़ाइलोफोन एक किस्म का साज। अब आप कोशिश कीजिए, X, X, ज़ाइलोफोन एक किस्म का साज। तो ये थी लेटर्स V, W और X और उनकी साउंड से बनने वाली चीजों की पहचान।
अब आप इस वीडियो को रिप्ले करके इसके साथ साथ पढ़ने की मश्क जारी रखिएगा। इस तरह आप बहुत जल्द इन लेटर्स की साउंड्स की पहचान के साथ साथ इनसे बनने वाली चीज़ों की पहचान भी सीख लेंगे।